بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده خير الهديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إن حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من
لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم رب زدنا علما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين صبر بنا دکھ ٹل دینا ہی تے صبر دکھاں دا داروں صبر بنا لوگو وچ مصیبت تے کوئی نہیں جے بن دا وارو ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک دی ذات پاک واسطے درود و سلام امام کائنات امام کل ختم الرسول انسانیت دے معلم اعظم کائنات دے رہبر و رہنما جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے محترم بزرگو عزیز ساتھیو نوجوان بھائیو با حیا با پردہ واجب الاحترام اسلامی ماں اور بہنوں آج مرحبائی 1/2021 دا عظیم الشان عنوان صبر ایوب علیہ السلام سیدنا جناب ایوب علیہ السلام اللہ دے بڑے ہی لاڈلے اور پیارے محبوب نبی بڑی عظمت بڑا شان تے بڑا مقام اور رب دے بڑے ہی پیارے تے دلارے نبی سیدنا ایوب علیہ السلام اللہ دے مقرب اور لاڈلے نبی صبر و شکر والے جنہاں دا لقب بھی صبر ایوب سی ایوب صابر صبر کرن والے غور فرماؤ جس طرح سارے صحابہ سچے مگر ابو بکر صدیق صدیق اکبر نے رضی اللہ تعالی عنہ انہاں دے سردار نے ایویں شہید بے شمار مگر سید الشہداء دا لقب جنہاں نوں میرے نبی نے عطا فرمایا تمام شہیداں دے سردار امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی طرح مظلوم بے شمار مگر مظلوماں دے سردار امام مظلوم مظلوم مدینہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سردار نے اور لوگوں اسی طرح
साबर ते साकर बेशुमार, मगर इना साबरा ते साकरा दे लीडर और सरदार सैयदना जनाब अयूब अलैहिस्सलाम ने आ गौर फरमाओ, याद रखना, तंगियां और दुखां दे अंदर, मुसीबतां दे अंदर, भूख और फाके दे अंदर, मुफलसी ते गरीबी दे अंदर, तकलीफां दे अंदर इंसान मुबतला होंदा है। ए अल्लाह वल्लों अजमायशा ने, रब वल्लों इम्तिहान ने, सब दे सब इम्तिहानात अल्लाह ही दी तरफों होंदे ने, क्योंकि अल्लाह अपने बंदियां नूं अजमांदे ने। जेड़ा रब दा बहुत ही प्यारा होंदा है, रब दा मुकर्रब होंदा है, अल्लाह दा लाडला होंदा है, अल्लाह उन्हों ज्यादा अजमांदे ने। और कुरान गवाह है, अल्लाह फरमांदे ने वाला ना बोलो वन्ना गुम, वाला ना बोलो वन्ना कुम बिशाइम मिनल खौफ वल जुए वनकसिम मिनल अमवाल वल अनफुस वस्समरात वबशिर साबिरीन अल्लज़ी असाबतुहुम मुसीबा कालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सुनो सुनो नौजवानों, मुसलमानों, पाक नबी दे गुलामों, अल्लाह दे कुरान दा दूसरा पारा, मेरे रब तरह तरह दे तरीके ना अजमांदे ने, औलादा दे के भी अजमांदे ने, औलादा खो के भी अजमांदे ने, बागात समरात दे अंदर फल दे के भी अजमांदे ने, फल खो के भी अजमांदे ने। अल्लाह पाक है, अल्लाह अल्लाह तरह तरह दी अजमैशा करदे ने, खौफ दे के भी अजमांदे ने। अल्लाह फरमांदे ने असि हर तरीके आजमाने, लेकिन जेड़े मोमन ने वो पता की आंदे ने, वो आंदे ने इल्ला लिल्लाहि व इल्ला इलैहि राजिऊन। गौर फरमा लेना, बीमारियां भी अल्लाह वल्लों आउंदियां ने, ये भी अजमायश है। अज कई बेशुमार बीमार ने, तवज्जो करना, कोई आंदा कारी साहब मेरे हक भी दुआ करना, मैं बड़ा ही बीमार हाँ। बड़िया बड़िया दरखास्तां आउंदियां ने, फोन आंदे ने, साढ़े हक भी दुआ करे दे, असीं बड़े बीमार हाँ। ओ वीरों, अज सारे वास्ते दुआवां भी होनगियां। और वेखो सबरे अयूब है, अल्लाह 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 की फरमांदे ने, अल्लाह फरमांदे जरा सबर कर जावन दुखां दे अंदर, तकलीफां दे अंदर, बीमारियां दे अंदर, मुसीबतां दे अंदर, सबर भी करन ते शुक्र भी करन, नाल मेरा जिक्र भी करन। की करन? सबर भी करन ते शुक्र भी ते नाल मेरा। अल्लाह ए कौन लोग ने, अल्लाह फरमाने उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। ए हुई ते लोग
پاک نے جنہاں دے اللہ نے شاباشاں نازل فرمائیاں، مہربانیاں تے رحمتاں نازل فرمائیاں، ایہی لوگ نے جڑے ہدایت یافتہ نے۔ آو ذرا توجہ فرما لینا، صبر تے شکر کردے رہو، ثابت قدم رہو، اللہ نیکی کرن والیاں دا اجر ضائع۔ وَاصْبِرْ فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ۔ توجہ فرما لینا، توجہ فرما لینا، اج بے شمار پریشان بندے مرد عورتاں، بڑے دکھی تے دکھیاری عورتاں، تکلیفاں اٹھا اٹھا کے، مصیبتاں سہ سہ کے، بڑیاں بڑیاں پریشانیاں دے اندر مبتلا نے، دکھاں تے مصیبتاں دے اندر مبتلا نے۔ اللہ اللہ، لیکن سنو، انہاں دکھاں تے پریشانیاں تے مصیبتاں دا حل کی ہے؟ انہاں بیماریاں دا حل کی ہے؟ آؤ میں اللہ دا قرآن پڑھا تاکہ تانوں بھی سمجھ آ جاوے۔ اللہ دی قسم اٹھا گیا نا وا، انہاں پریشانیاں دا حل کیڑا ہے؟ او عبادت الہی ہے۔ کی ہے؟ بولو۔ عبادت الہی، نماز الہی، اور یاد الہی، تے لوگو ذکر الہی، صبر دے شکر الہی، قرآن دے ایوہ الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاة ان اللہ مع الصابرین۔ اللہ مومنوں نو کہہ رہے نے، او مومنو، نبی دا کلمہ پڑھن والے ہو، امت محمدیاں صدان والے ہو، محبان رسول کہلان والے ہو، اللہ کی حکم ہے، فرما استعینو، مدد حاصل کرو، مدد منگو، دکھاں دے اندر مددگار اللہ، تکلیفاں دے اندر مددگار اللہ، پریشانیاں دے اندر مددگار اللہ، بیماریاں دے اندر مددگار اللہ، اللہ اللہ، دکھاں تے جنا سکھاں دے اندر مددگار اللہ، فاقیاں تے بھکھاں دے اندر مددگار اللہ، غریبی تے مخلصی دے اندر مددگار اللہ ہے۔ تسی مدد رب کولو حاصل کرو۔ جے مدد حاصل کرن دا طریقہ کی ہے؟ رب کولو مدد لین دا طریقہ، فرما بصبر والسلام۔ صبر بھی کرنے آئے تے نماز بھی۔ ان اللہ مع الصابرین۔ اللہ صبر کرن والیاں دے نال ہے۔ آؤ ذرا توجہ فرما لینا، غور فرما لینا، غور کرنا صبر تے شکر دا وال ڈھنگ ہے۔ اگر سیکھنا چاہندے ہو تے سیدنا ایوب علیہ السلام کولو سیکھ لو۔ لوگوں، اج گھر گھر صبر ایوب دا پیغام پہنچا دو، گھر گھر جا کے سنا دو۔ جڑے بھی دکھی تے پریشان انسان نے، انہاں نوں جا کے صبر ایوب سنا دو۔ اللہ دی قسم ہے، صبر ایوب، سیدنا ایوب علیہ السلام ہر حال دے اندر اللہ دا شکر کرن والے اور صبر کرن والے ایوب علیہ السلام۔ اللہ اللہ اللہ، فرماندے نے، سن ذرا، صابر ایوب لوگو، نبی الہی آ، او صابر ایوب لوگو، نبی الہی آ، دھیاں تے پتراں دی اللہ بہار لگائی آ، بیویاں وی تار کیسا
فضل الہی دولتاں دی کوئی حد مکے نہیں اٹھان دا اجڑ تے بکریاں نے بھی چر دیاں دمبے تے چھترے کتے گائیاں نے گھر دیاں سینکڑوں نوکر چاکر خادم خدمتاں نے کر دیاں اے رنگ لگائے اللہ سائیں اللہ اکبر شیطان جڑا انسان دا دشمن ہے شیطان کلا انسان دا ہی نہیں بلکہ رب رحمان دا بھی دشمن اہل ایمان دا بھی دشمن ہے اللہ اللہ مسلمان دا بھی دشمن دین اسلام دا بھی دشمن ہے اے شیطان نبیاں دا بھی دشمن ہے اے بےمان سر بل گیا ویکھ کے کہن لگا اللہ تو تے ایوب نہ بڑا کچھ دے چھڈیا بڑیاں نعمتاں نال نوازیا امبار لگے نے مال دولت دے ڈھیر لگے نے سونا چاندی دے مجھاں اے گائیاں بکریاں بے شمار نے اللہ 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 بیلاں دیاں جوڑیاں بے شمار نے اللہ ایڈیاں نعمتاں جے دتیاں نہیں پھر کیوں نہ تیرا شکر کرے کیوں نہ تیرا ذکر کرے اگر اے ساریاں نعمتاں کھولے وے پھر میں ویکھنا وا ایوب کیویں تیری عبادت کردا ہے اور کیویں تیرا ذکر کردا ہے میرے اللہ نے فرمایا بے ایمان لائنا مردودا تو سمجھیا کی ہے میرے ایوب نو میرے رب نے امتحان لینا شروع کر دیتا سیدنا ایوب علیہ السلام دا ایک خادم آ کے دسدا ہے حضرت جی مویشیاں تے بیماری آ گئی ہے جانوراں وچ بیماری آ گئی ہے سارے جانور بیماری وچ مبتلا ہو گئے نے اے بکریاں تے بھیڑاں وی ختم ہو گئیاں اللہ اللہ پتہ کی آندے نے آندے نے الحمدللہ کی آکھیا اے کیڑا لفظ ہے شکریہ دا کی لفظ ہے اللہ دا شکریہ ادا کیتا خادم آندا ہے جانور مر گئے نے تسی آندے ہو الحمدللہ فرمایا اے ہوئی تے اللہ نے سکھایا ہے رب دا نہ شکریہ ادا کرا تے ہور کیدا کرا آخر جناب پھر خبر آ جاندی ہے حضرت جی اونٹ سارے آہستہ آہستہ مرتے جا رہے نے فرماتے نے الحمدللہ اللہ دا شکریہ ادا کیتا 500 بیلاں دیاں جوڑیاں 500 بیلاں دیاں جوڑیاں ود تو ود سنکھیاں تے سونیاں اللہ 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 لوگو جنہاں دے نال کھیتی باڑی دا کم کردے سن اللہ اللہ انہاں 500 بیلاں دیاں جوڑیاں وی اے وی آہستہ آہستہ ختم ہوندیاں گئیاں حتیٰ کہ بالکل جانور ختم ہو گئے پتہ لگیا دھیان نے الحمدللہ کیوں بھائی کدی انج بھی ہویا کدی آپس ہی ویکھو اپنے اندر چھان کے ویکھو کدی ساڈے نال بھی انج ہویا اللہ اکبر کوئی الا ماشاء اللہ کلیل ہی کوئی ہوئے گا جڑا انج دے لفظ ادا کرے گا نہیں تے وین پانا شروع ہو جاندے نے واویلا شروع ہو جاندا ہے چیخو پکار شروع ہو جاندی ہے لیکن ویخ لو صبر ایوب دی انتہا اللہ اکبر کوئی لفظ زبان تو ہو جا نہیں نہ بولے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ تیرا شکر بس ہویا گیا سب دولت مال دین والا کون ہے مال دولت دین والا کون ہے تے پھر لے لین والا بھی اور زندگی وچ عروج بھی آندا ہے تے زوال بھی آندا ہے کیوں میں زوال بھی او بندے کملے نے جدو عروج مل جاوے تے زوال نو بھول جاون ہاں جی او بے وقوف نے
समझदार ओही ने जेड़े जवाल नू भी याद रखदे ने, रब दा शुक्रिया भी अदा करदे ने। गौर फरमा लेना, ए दुश्मन शैतान जेड़ा है ना, ए ज्यादा सर बल गया ते पता की आंदा, मैं ते गया सी ना अयूब रब दिया ना शुक्रिया करेगा, सबर बेसबरी करेगा ना शुक्री करेगा, लेकिन ते होर ज्यादा साबर हो गया और ज्यादा शुक्र करन वाला बेईमान शैतान सर बल के पता की आंदा है, आंदा अल्लाह एद असल दौलत तू लई नहीं ना, असल नेमत तू खोई नहीं ना, अल्लाह ने ओ शैताना बेईमाना दस तू की कहना चाहना है, आंदा असल दौलत औलाद वाली है, असल नेमत औलाद वाली है, ए दुनिया दा माल दौलत तू खो लिया, लेकिन असल नेमत जड़ी है ना, असल दौलत अयूब दे कोल है, धीया भी कोल ने, पुत्र भी को ले, मेरे रब ने आका बेईमाना तू समझ कि मेरे अयूब नो आ वेख ले, हुन वेखदा जा, अल्लाहु अल्लाह कुदरत दा करना ऐसा होया कि सैयदना अयूब अलैहिस्सलाम दियां बेटियां बीमार हो गईयां, बेटियां बीमार होईयां, बेटियां फौत होण लग पईयां, एक भी फौत हो गई, दो भी फौत हो गईयां, हत्ता के तीन चार पांच छे ए फौत हो गईयां, अल्लाह अल्लाह ते सबर अयूब वेखो किन्ना, ओ लोगो जिस मापियां दी अच्छे सात धियां बहुत हो जावन एक बात जी करे, और जिन मापियां दी धियां बहुत हो जावन, हालांकि धियां बड़ियां प्यारियां होंदियां ने, ओ धियां वाले ओ अल्लाह दी कसम है उन्हां मापियां नू पुछो, और जिन्हां दे कोल धियां है नी कोई नहीं, ये रब ने दित्तियां ने ते वापस ले लिया, या उन्हां नूं पुछो जिन्हां दियां धीआं परदेसां विच बैठियां होईआं ने, इन्हां धीआं दी कदर की होंदी है, अल्लाह अल्लाह सबरे अयूब वेखो कितना वेखो सबर, अल्लाह अल्लाह सात बेटियां रब ने यके बाधी करे लह लिया, उन्हां मापियां दे दिल ते की गुजरदी होएगी, अल्लाह अल्लाह सत्ते धीआं ही बहुत हो गईआं, आखिर फिर की होया, आने ने इन्ना لله وإنا إليه راجعون. غور کرنا صبر کی دا پھر بھی بولو ایوب علیہ السلام نے پھر بھی شکر بھی تے ذکر بھی اللہ واللہ اللہ پھر آواز آئی जवान बेटा फौत हो गया, अल्लाह जवान पुत्र फौत हो गया, जिस मां दा एक पुत्र जवान फौत हो जावे उस मां दी दुनिया ही उजड़ जांदी है, अल्लाह जिस बहन दा जवान वीर फौत हो जावे उस बहन दी जिंदगी मुक जांदी है, अल्लाह जिस बूढ़े बाप दा एक जवान बेटा फौत हो जावे बाप दा लक टूट जांदा है, कमर झुक जांदी है, लेकिन वेख ले ना एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार नहीं पांच नहीं छे नहीं सात नहीं आठ नहीं नौ नहीं दस नहीं ग्यारह नहीं बारह नहीं तेरह नहीं चौदह नहीं हत्ता के पंद्रह जी एक घर विचों कठे जनाब टुर गए, यक बात जी करे सात बेटियां अल्लाह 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 ते आठ बेटे नबी अयूब बले इस्लाम दे दुनिया तो टुर गए, अवीरो हाले भी आंदे हो सबर नहीं आंदा, अल्लाह दी कसम है सबर दा वाल ढंग सिखना है, ते नबी अयूब कोल सिखे वेखो, और जिस घर दे आज जनाब पंद्रह जी इकट्ठे टुर जावन अल्लाह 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 गुलशन अयूब सारे दा सारा उजड़ गया, गुलशन अयूब उजड़ गया, अल्लाह अल्लाह मुहब्बतां वाला प्यार वाला ओ लोगो ए बाग चमन सारा मुरझा गया, बाग सारा वीरान हो गया, ए फूल ते कलियां बिखर गईयां,
पत्तियां झड़ गईं, बेटे बेटियां खत्म हो गए, लोगों हंसता वसता घर उजड़ गया, बेड़ा खाली हो गया। दाओ जरा तवज्जो करना, कैसा दिल ते अयूब ने पत्थर रखा होएगा। वहां अयूब अलैहिस्सलाम, तेरी अजमत नू मैं सलाम करा, कौन अयूब अलैहिस्सलाम? लोगों जिन्हें इन्ना सबर कीता, बेटियां भी टुट गई, आखिया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ते जे हुण पुत्र टुट गए ने, यकी बात जिगर बेटे भी फोत हो गए। अल्लाहु अल्लाह, तवज्जो करना। हजरत इमाम राजी तफसीर कबीर दे अंदर लिख दे ने के 93 साल दी उम्र सी के बीमारी लग गई। अल्लाह, 93 साल दी उम्र बीमारी आ गई। अल्लाहु अकबर। तवज्जो करना, दुआ करो अल्लाह बीमारन सेहत अता फरमाए। मेरा एक भाई मोहम्मद बशारत भेड़िया तू बहुत ज्यादा शदीद बीमार ने, दुआ करो अल्लाह सेहत अता फरमाए। ए शहजाद भाई जो वीडियो बना रहे ने, इन्हों का बड़ा भाई है, अल्लाह पाक उन्होंने सेहत अता फरमाए। और आज मेरे हाजी इसाक साहब भी नजर नहीं आ रहे, दुआ करो अल्लाह उन्होंने भी सेहत कामला अदला अता फरमाए। और एक मेरी माँ जी ने, उन्होंने लत टूटी है, दुआ करो अल्लाह उन्होंने भी सेहत अता फरमाए। होर दीगर बेशुमार नौजवानों, मुसलमानों, पाक नबी दा गुलामों, ये बीमारियां आउंदियां ने ते किदी तरफों? बोलो बोलो, कुरान आंदा बीमार भी करन वाला अल्लाह ते शफा भी देन वाला। कुरान आंदा वईदा मरीद तो फहो यशफी, एक बीबी आई नबी पाक कोल, सुने मैं बड़ी परेशान हाँ, बड़ी दुखी हाँ, मैं बड़ी दुखियारी हाँ, बड़ी तंग आ गई हाँ बीमारी तू। आकांद ने बीबी बीमारी की लगी हो? आंदी है सुने मैं बीमार भई हाँ, मैनू बीमारी ने बड़ा लागर ते कमजोर कर छड़िया। बीमारी कहलाता है लेकिन परेशानी मैनु ज्यादा इस चीज की है, मैं मिर्गी दी मरीजा वा, मिर्गी दा दौरे पैंदे ने। ते जदो मैं मिर्गी दा दौरा पैंदा, मैं गच खा के डिग पैनी आ। सुने कदी नहीं पता लगदा बाजार विच होनी आ, कदी नहीं पता लगदा मैं किसी गली विच डिगी होनी आ। अल्लाह दे नबी जी मैं बड़ी परेशान हाँ, ये बीमारी मिर्गी दी बीमारी मैनू लगी है। जदो मैनु दौरा पैंदा मैं गलियां बाजारा विच डिग पैनी आ। ते सुने मैं बड़ी परेशान हाँ, दुआई च करो अल्लाह मैनू सेहत दे। मेरे नबी आंदे ने बीबी ठीक, मैं रब कोल दुआ करना वा, लेकिन एक गल सुन ले, जे तू सबर कर ले मैं इन सेहत सबर ते लग फिल जन्ना, इन सेहत सबर ते। पर मैं जे तू सबर कर ले मैं, जे तू चाहे ते सबर तेरे वाला का फिल जन्ना, अल्लाह तेनु इस सबर दे बदले जन्नत अता कर देवेगा। बीबियां दी सोनिया, बीमारी दी सफा वास्ते दुआ न करे जे, मैं बीमार रहा मैनु कोई डर नहीं है। अल्लाह अल्लाह मिर्गी दे दौरे पैंदे ते पई जावल, मैनु कोई परवाह नहीं है, मैं सबर करांगी सबर करांगी, रब दा शुक्र भी करांगी, रब दा जिक्र भी करांगी, मैं सबर करांगी। सोनिया बीमारी दी बीमारी दी स्वभाव दुआ न करे जे, बल्कि एक दुआ जरूर कर देवो। जदो भी मिर्गी दा दौरा भावे एक दिन विच 10 वारी भी पै जावे, जिन्नी वारी मर्जी मिर्गी दा दौरा पै जावे, सुने मैं बर्दाश्त कर लवांगी, दुआ ए कर देवो। जदो भी मैनू मिर्गी दा दौरा पैवे, मेरा 70 ना खुले, मैं बेप
ਪਰਦਾ ਨਾ ਹੋਵਾਂ, ਮੈਂ ਪਰਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਾਂ ਬੇਪਰਦਾ ਨਾ ਹੋਵਾਂ, ਮੈਂ ਸ਼ਰਮੋ ਹਯਾ ਵਾਲੀ ਹਾਂ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਜੀ ਇਹ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਵੋ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਠੀਕ ਹੈ ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਇਹ ਬੀਬੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਸਿਹਾਬਾ ਨੂੰ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਿਹਾਬੀਓ ਜੀ ਜੀ ਮਹਿਬੂਬ, ਅਗਰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਚਲਦੀ ਫਿਰਦੀ ਕੋਈ ਔਰਤ ਜੰਨਤੀ ਵੇਖਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਐਸ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਲਓ, ਇਹ ਜੰਨਤੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਬਈ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਹੜਾ ਸਬਰ ਕਰੇ ਕਿ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿਹਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਈ ਹੈ, ਬੋਲੋ। ਇੱਥੇ ਵਬਾ ਫੈਲੀ ਹੈ ਜਾਂ ਪਤਨੀ ਨਹੀਂ ਫੈਲੀ, ਹੈ ਕਈਆਂ ਦਾ ਪੱਕਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਵੀ ਫੈਲੀ ਹੈ। ਵਬਾ ਫੈਲਣਾ ਕੋਈ ਬੜੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਅਸਲ ਬਾਤ ਹੈ ਤਵੱਕਲ ਰੱਬ ਤੇ ਰੱਖ, ਸਫਾ ਕੌਣ ਦਿੰਦਾ। ਆਦਰ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਲੈਣਾ, ਸਬਰੇ ਅਯੂਬ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਓ, ਗੌਰ ਦੇਣਾ ਸੁਣਦੇ ਜਾਣਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅੱਲਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਯੂਬ ਨੂੰ 18 ਸਾਲ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ, ਇੱਕ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਨਹੀਂ, ਪੰਜ ਨਹੀਂ, 10 ਨਹੀਂ, 12 ਨਹੀਂ, ਲੋਕੋ 15 ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ 18 ਸਾਲ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਕਿਤਨੀ ਬੜੀ ਅਜ਼ਮਾਇਸ਼, ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਬੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਆਂਦੇ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਉਹ ਬੀਵੀਓ, ਨੀ ਕਰਮਾਂ ਵਾਲੀਓ, ਨੀ ਸ਼ਰਮਾਂ ਵਾਲੀਓ, ਆ ਵੇਖ ਲਓ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਹੋ ਗਿਆ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹਾਂ, ਬਿਮਾਰੀ ਜਾਨ ਨਹੀਂ ਪਈ ਛੱਡਦੀ, ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਟੁਰ ਜਾਵੋ, ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਪੇਕਿਆਂ ਨੂੰ ਟੁਰ ਜਾਓ, ਚਲੀਆਂ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਬੀਵੀਆਂ ਦੀਆਂ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲ ਗਈਆਂ, ਬੀਵੀਆਂ ਢਾਈ ਢਾਈ ਮਾਰ ਕੇ ਜ਼ਾਰ ਜ਼ਾਰ ਤੇ ਜ਼ਾਰੋ ਕਤਾਰ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਈਆਂ, ਸਿਸਕੀਆਂ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਰੋਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਹਿਜਕੀਆਂ ਭੱਜ ਗਈਆਂ, ਗਸ਼ ਖਾ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਡਿੱਗਦੀਆਂ। ਅੱਲਾ ਇਹ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ ਏ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਵਗਲਾ ਸੀ ਉਮਦਾ ਤੇ ਆਲਾ ਲਿਬਾਸ ਪਹਿਨਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਮਾਲ ਦੌਲਤ ਦੇ ਅੰਬਾਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਸੋਨਾ ਚਾਂਦੀ ਦੇ ਢੇਰ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਕੀਮਤੀ ਜ਼ੇਵਰਾਤ ਪਹਿਨਣ ਵਾਲੀਆਂ, ਉਮਦਾ ਤੇ ਆਲਾ ਲਿਬਾਸ ਬੇਤਨ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ, ਐਸੋ ਇਸਰਤ ਨਾਲ ਜ਼ੇਬੋ ਜ਼ੀਨਤ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਾਰਨ ਵਾਲੀਆਂ, ਅੱਜ ਕੱਖਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਹੌਲੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ। ਉਹ ਵੀਰੋ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਭਲਾ ਕੀ ਦਿਲ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਹੋਏਗੀ ਜਦੋਂ ਇੰਝ ਦਾ ਵਕਤ ਆ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਤਨਾ ਮਾਲ ਦੌਲਤ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਤੇ ਮੁਰੱਬਿਆਂ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਕਾਰਖਾਨਿਆਂ ਵਾਲਾ ਤੇ ਕੋਠੀਆਂ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਕਾਰਾਂ ਤੇ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਵਾਲਾ ਹੋਵੇ, ਲੋਕਾਂ ਜਿਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਹਦੀਆਂ ਜਨਾਬ ਔਰਤਾਂ ਇਹ ਜ਼ੇਵਰਾਤ ਨਾਲ ਲਦੀਆਂ ਹੋਵਣ, ਅਗਰ ਉਦੋਂ ਤੇ ਦਾ ਵਕਤ ਆ ਜਾਵੇ, ਕੀ ਬਣੇਗਾ ਉਹਦਾ, ਕੀ ਬਣੇਗਾ, ਉਹ ਜੀਂਦਿਆਂ ਹੀ ਮਰ ਜਾਏਗਾ। ਪਰ ਸੁਣ ਲੋ, ਰੱਬ ਦਾ ਨਬੀ ਹੈ, ਪਤਾ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆਪਣੀਆਂ ਬੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਕੇ, ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਤਲਾਕਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਓ ਨੀ, ਲੈ ਕੇ ਤਲਾਕਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਜਾਓ ਨੀ, ਕਾਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਗਵਾਓ ਨੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਐਵੇਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਉਠਾਓ ਨੀ, ਮੈਂ ਹਰ ਕਿਸੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਬੀਵੀਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਓ ਟੁਰ ਜਾਵੋ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਟੁਰ ਜਾਵੋ, ਮੇਰੀ ਤੇ ਹਾਲਤ ਇੰਜ ਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹਾਂ, ਮੇਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਲੰਬੀ ਹੈ, ਖਬਰੇ ਪਤਨੀ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਰਹਿਣੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤਕਲੀਫ ਨਾ ਉਠਾਓ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਾ ਹੋਵੋ, ਜਾਓ ਟੁਰ ਜਾਵੋ। ਆਖਿਰ ਜਨਾਬ ਇਹ 3 ਬੀਵੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਟੁਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, 3 ਬੀਵੀਆਂ ਆਖਿਰ 3 ਬੀਵੀਆਂ ਛੋੜ ਗਈਆਂ, ਇੱਕ ਬੀਵੀ ਕੋਲ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਬੀਬੀ ਰਹਿਮਤ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨਾਂ ਵੀ ਕਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ, ਲੋਕੋ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਲੈਣਾ, ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਇੱਕ ਬੀਵੀ ਸਾਲਿਆ ਨੇਕ ਔਰਤ ਹੈ, ਇਹ ਨੇਕ ਬੀਵੀ ਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਨਿਮਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨੇਕ ਬੀਵੀ ਅੱਲਾ ਦੀ। ਮਹਿਬੂਬ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ
नेक सहल औरत बेहतरीन मालो मताए और बेहतरीन नेमत और दौलत है। अल्लाह केड़ी औरत है जेड़ी दुखा में साथ देवे, तकलीफा में चे साथ देवे, बीमारियां में चे साथ देवे। अल्लाहु अकबर। गौर फरमा लेना, गौर फरमा लेना। आंदने चौथी जो बीवी आही नबी अयूब दी, चौथी जो बीवी आही नबी अयूब दी, यूसुफ दी पोती ते पड़पोती याकूब दी, साबरां दी लड़ी इब्राहिम महबूब दी, सबर दा विरसा जिन्ना ताई अल्लाह ला जदुल अंबिया, इब्राहिम खलीलुल्ला भी साबर, इस्माइल जबीहुल्ला भी साबर, नबी सहाग भी साबर, नबी याकूब भी साबर, नबी यूसुफ भी साबर। ते कुरान किया ना इन्नल्लाह मा साबिरीन। गम्मा दे नाल चूरा चूर होया, 40 साल हो गए पुत्र विछड़ गया, मिलदा नहीं, सोना यूसुफ नजर नहीं आंदा, ए बाप भी सबर वाला। लोग पता किया ना आना फसबर जमील, वल्लाहुल मुस्तानो अलामा तस्वून। सबर ही अच्छा है। और लोगो उधर वेख, इब्राहिम खलीलुल्लाह है, इधर इस्माइल ज़बीहुल्लाह, किया ने सताज दुनी इंशाअल्लाह मिन सबरी। सारे सबर वाले अल्लाहु अल्लाह अल्लाह। गौर फरमा लेना कुरान की आंदा है, अल्लाह फरमाने वतिल का हुज्जतुना आतैना हा इब्राहिम अला कौमे ही नरफउ दरजात मन नशा इन रब्बका हकीमुन अलीम वहबना लहू इसहाक व याकूब कुल्लन हदैना व नूहन हदैना मिन कबल व मिन जुर्रियत ही दाऊदा व सुलेमाना व अय्यूबा व यूसुफ व मूसा व हारून व कज़ालिक नजज़िल मुस्लिमी व ज़करिया व यहया व ईसा व इलियास कुल्लुम मिन सालिहीन व इस्माइल व यसा व यूनुस व लूता व कुल्लन फज़लना अलल आलमीन। दुआ करो अल्लाह मैनू कुरान सुनान दी तौफीक दे, और तुहाडे जाए मोमिनां नूं अल्लाह कुरान सुनन दी तौफीक दे। लोगों इस मिंबर ते कुरान ही है अल्लाह दी रहमत। जब तलक मेरी जिंदगी है और मेरे जिस्म दे अंदर जान है, मुंह दे अंदर जबान है, कारी रजा दी जबान ते रब्बे जुल जलाल दा कुरान है या आमना दे लाल दा कल्ला फरमान है। और बात आएगी नहीं इंशाल्लाह। इत्थे कुरान ही बयान होएगा या मुस्तफा दा फरमान बयान होएगा। आ जितनिया मैं आयतां पढ़िया ने सारी अल्लाह ने नबियां दे बारे दसिया, ए नबी कौन ने, साबर भी ने ते शाकर भी। बोलो साबर भी, साबर भी ते शाकर भी। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह। गौर फरमा लेना, अल्लाह दी कसम उठा गया ना लोगो, ए शर्मा वाली ते करमा वाली बीवी ने सबर भी कीता, खावन दे नाल शुकर गुजारी और दयानदारी ते ईमानदारी ते नाले वफादारी दा हक भी अदा कर छड़िया।
अल्लाह ए बीबी रहमत ने ऐसा नमूना पेश कीता कि अम्मत तक ध्यान वाली औरतां वास्ते मिसाल बन गईयां। अल्लाह खावंद ने कहा कि दुखां मुसीबतां दे अंदर मैं ते फस गया ते तू भी चली जा। अल्लाह अल्लाह खावंद ने कहा तू भी ले जा तलाक नहीं। अयूब ने कहा तू भी ले जा तलाक नहीं, चली जा पेके मेरा तोड़ जा साक नहीं। होना ते ओही जो करे रब पाक नहीं, ता तू कोई तकलीफ पावे नहीं। होना ते ओही है ना जो अल्लाह करना है, क्यों भाई जो अल्लाह करे ओही होंदा है ना। वमा तशाउना इल्ला इंशाअल्लाह, जो इंसान चाहता है वो होंदा, जो रहमान चाहता है। अल्लाह अल्लाह गौर फरमा लेना, तवज्जो कर लेना। जिस वक्त हजरत अय्यूब अपनी चौथी बीवी नूं आंदे जा तू भी टुर जा, अल्लाह अल्लाह सुनिया जमाई रहमत चांगरा ने मारिया रब दे हबीबा ते थी सदके मैं वारिया लेके तलाका चलिया गईया जो सारिया खटिया उना को जनाई। वे रब दे नबी अय्यूब क्या तू समझ इंज दा समझिया होया है, उते तीन टुर गईया तलाका लै गए, मैं तुहानू छड़ के नहीं जे जान लगी, मैं तुहाडे नाल रहांगी जब तलक तुहाडी जिंदगी है। अल्लाह तुहानू मौत दे या आराम देवे जब तलक तुहाडी जिंदगी है, या मैनू मौत आवे मैं तुहाडा साथ ये छटन लगी मैं तुहाडे नाल ही रहांगी। अल्लाहु अल्लाह अल्लाह पता की आंदी है, अल्लाहु अकबर अनी खिदमत करांगी जब तक रब नूं भावेगा। कहंदी जद तक खिदमत करांगी जद तक रब नूं भावेगा, कड लेवे जान या आराम दावेगा, आवे मौत या फिर अल्लाह पहले मैनू बुलावेगा। मैं छड़ के तो सानू जांदी नहीं, मैं छड़ के नहीं जे जान लगी। ए खामदी खिदमतगार ते गमखार बीवी फरमा बरदार बीवी, अल्लाह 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 आनी जो कुछ हो जावे मैं तुहानू छड़ के नहीं ना जान लगी। लोगो तवज्जो करना, दुआ कर अल्लाह हर एक नू इंज दियां बीवियां अता करे, क्यों बे नेक भी होवे सहलिया होवे इबादत गुजार भी होवे। अल्लाह गौर करना गौर करना, अल्लाह अल्लाह कितनिया बीमारियां आखन लगे मेरी बीमारी बड़ी लंबी है, कोई पता नहीं कदों मुखनी है या नहीं मुखनी। तू ते चली जा इस बीमारी के अंदर, जे आंदी है कराहत बीमारी जो तुसी सुनाम दे। खामद नू कहंदी है कराहत बीमारी जो तुसी सुनाम दे, मुहिब बीमारियां बदले नहीं छड़ के जाम दे। तू साड़ी बीमारी अल्लाह मैनू चलाम दे, मैं राजी हां लगे मेरे ताई। क्यों भाई कैसा कैसी मोहब्बत है, कैसी फरमा बरदारी है खामन जी। आओ जरा गौर फरमा लेना, ये वफादारी है। अल्लाह अल्लाह खुशहालियां आसानियां सारियां विच, तंगियां विच भी फाकियां दे अंदर भी, अल्लाह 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 वेख लै तंगियां दे अंदर भी, तंग दस्तियां दे अंदर भी, बीमारियां दे अंदर भी, नाल नाल खिदमत गुजारी ते फरमा बरदारी है। लोगो तख्त दी राणी कदी घरों बाहर ना जांदी, तख्त दी राणी जेड़ी कदी घरों बाहर ना जांदी। अज पै गई जरूरत सख्त बाजार नू जांदी, सौदा ते लगना
आटा सिर ते चुक के लियाम दी मत्थे कोई वाट पावे नहीं ना रब दे गिले कर दिए ना रब दे शिकवे कर दिए बल्कि रब दा शुक्रिया अदा कर दिए रो रो के जार जार रो रो के आंदी अल्लाह सुनिया मेरे अयूब नो मेरा साथ ना छड़न देवी अयूब मेरे नार रवे अयूब बीमार है ते मैं भी नार रह रहा अल्लाह सुनिया मैं अपने खामद दिया खिदमत करांगी मैं खामद नू छड़ांगी नहीं अल्लाह ला लोगो अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर रब दे गिले शिकवे नहीं कर दी बल्कि शुक्र गुजार बीवी है अल्लाह ला खामदी साबरा ते शाकरा बीवी लोगो खामद भी साबर बीवी भी साबरा खामद भी शाकर बीवी भी शाकरा खामद भी आबद बीवी भी आबदा खामद भी जाहद ते बीवी भी खामन भी साजद ते बीवी भी साजदा अल्लाह इंज दा जोड़ फबदा है आओ जरा गौर फरमा लेना गौर कर लेना आखिर जना पता की है महल्लेदार कट्ठे हो गया ने बीबी तेरे खामन दी बीमारी वधी जा रही है सानू डर है खदशा है कि पूरे इलाके बीमारी फैल जाएगी ओ वीरो किवें वक्त गुजारिया होएगा अयूब ने मेरे अयूब ने किवें वक्त गुजारिया होएगा एक दे घर विच बीमारी ना पै हुण महल्ले वाले ने ओ गली वाले ने इलाके वाले ने आखा बीबी अपने खामद नू लेके टुर जा किसी दूर इलाके चली जा सानू खदशा है डर के बीमारी किते फैल न जावे लोगो कितनी वड्डी मुसीबत आ गई है एक ते दुखा ना दुखियारी होई होई है एक ते गम मारी है मुसीबतां विच घेरी होई है उधरों खामद भी तकलीफ ज़दा है खामद भी बीमार है बीमारी ना लागर ते कमजोर हो गया है हुण महल्ले वाले आखे चुक लैनो ले जा इत्थो आखिर जनाब बीबी की कर दी है आ जरा गौर करना कुरान दा फमा वहनू लमा सबहुम फी सबीलिल्लाह वमा ज़ौहू वमस्तकानो अल्लाह युहिब्बु साबिरीन फरमाया अल्लाह वल्लू जो तकलीफ आवे अल्लाह दी राह विच अल्लाह दी तकलीफ पहुंची हिम्मत नहीं हारी हिम्मत सुस्ती नहीं करनी सुस्त नहीं होना हिम्मत ना हारनी दबे नहीं रहना बल्कि डट के मुकाबला करना वक्त दा भी मुकाबला ते हालात दा भी मुकाबला अल्लाह जे अल्लाह सबर करन वालेयां दे नाल मुहब्बत करदा है अल्लाह अल्लाह सबर करन वालेयां दे नाल ते सबर करन वालेयां नाल अल्लाह मुहब्बत करदा है हुण गौर करना लोगां ने ताने ते मेणे मारने शुरू कर दिते नी बीबी लैके क्यों नहीं जांदी जा चली जा अल्लाह अल्लाह खामद नूं बीवी जल्दी हत्थां नाल उठा लिया खामद नूं बीवी जल्दी हथां नाल चालिया पर बिस्मिल्ला फौरन कंधियां ते उठा लिया अल्लाह दे नां उते अल्लाह दे आसरे ते जंगल दा राह लिया मंजल दा पता कोई नहीं वेखो केड़ा दुख एक बंदे नूं पता होया ना मैं इत्थों सफर करना ते सिद्धा घर ही आ पड़ना या फलानी जगह ते उतरना ते अगू आपे लै जाणगे ये पता होवे ते फिर तो कोई मुश्किल नहीं ते जिनू ये भी नहीं पता मैं जाना किसे वे अल्लाह जंगल दा राह लिया जंगल भी जा रही है पहुंच के जनाब इन्ना हत्थां नाल ओ लोगो पहले दिल जख्मी सी हुण बीबी मोहम्मद दे हाथ भी जख्मी हो रहे ने इन्ना हत्थां नाल लकड़ां कटदी है सूलां वालियां कंडियां वालियां लकड़ां कट कट के ते झोंपड़ा पई तैयार करदी है झोंपड़ा बना लैंदी है झोंपड़ा बन जांदा है अपने खामद नूं उत्थे झोंपड़ी
अंदर बिठा देंदी है, अगू दरवाजा बंद करके टुर जांदी है, आंदी है हुण मैं अपने खामन वास्ते कोई खान पीन दा इंतजाम करा। हुण वेखो खान पीन दा इंतजाम की है, शहर विच जाके लोगां दे घरां जाके भांडे माज माज के कईयां दे कपड़े धोंदी है, लोगां दा घरां दा कम काज करदी है, ते कम काज करके जो थोड़ी बहुती रोटी मिल जांदी है ओ लैके आउंदी है, आ करके अपने खामद नो अपने हत्थां नाल निक्कियां निक्कियां बुरकियां खवांदी है, नाल समान वल वेंदी है, आंदी है वाह मालका तेरिया जे मर्जियां होईयां, तेरा नबी है अल्लाह तेरा नबी है, कोई गैर कोई नहीं, अल्लाह मेरा खामद है तेरा नबी है। मुकाम नबियां दा बड़ा होंदा है, पर तू जदों अजमैशां करंदी आवे तैनू पुछण वाला भी कोई नहीं, जदों तू इम्तिहान लैण ते आवे तैनू पुछण वाला भी कोई नहीं। आखिर जनाब बीबी दी अखां विच आंसू ने, रोजाना दा एहो ही काम है, एक दिन जा रही है अपने काम वास्ते खावंद वास्ते रिजक दी तलाश विच जा रही है, रस्ते दे अंदर एक जना सफेद पगड़ी वाला सफेद लिबास वाला सफेद दाढ़ी वाला एक बजुर्ग मिल जांदा है, ते मिल के पता की आंदा है, नी बीबी मैनू पता है तेरा खावंद बीमार है, मैनू पता है तेरा, हुण तवज्जो तुसा करनी है, हुण तुसी पुछोगे भाई बीबी नू उस बंदे नू किवें पता लग गया, ओ बजुर्ग जी नू किवें पता लग्या कि इहदा खावंद बीमार है, आओ मैं दसा। कई बंदे जांदे ना फलाने बाबे कोल चलिए, ओ बड़ा उहदा तवीज चलदा जे, फलाने बाबे दा धागा बड़ा चलदा बड़ा कम करदा है जे धागा, फलाने दा बड़ा तवीज चलदा है, ओ जनाब हाले पहुंचदा नहीं है तो पहले पुछदा है, हाँ भाई कसूरों आया, बाबा बड़ी करनी आला भाई इहनू पता लग गया मैं कसूरों आया, अच्छा तेरी अम्मी दा ऐ नां है, वह फिर परेशान हो जाता है, और तेरे अबे दा आ ना है वह फिर परेशान, फिर पुछदा है तुसी पांच छे सात भैन भरा आ जे, ये सारिया गल्लां जदों वह सामने दसदा है ना एदा पक्का पक्का पुख्ता यकीन हो जाता भाई ए होई खुदा है, की यकीन होंदा है, इन्हें ही सब कुछ करना है हुण मेरा, जिन्हू इंडा पता है एडा पता है इन्हें सब कुछ दस दिता है, लो ईमान रब तो उठिया उदोते, ये किन्ने लिया बोलो, पीराना पीर अब्दुल कादर जलानी को रहमतुल्लाह अलैह, ओ अपनी किताब लिख गए ने, अगर कोई बंदा तुहानू अपने आप नू तुहाडी अखां दे सामने हवा विच उड़ाना शुरू कर देवे, उड़दा नजर भी आवे तुहानू उड़ाना अपने आप नू विखा देवे, फिर भी यकीन करिया जे, यकीन कि दोते करिया जे, आज अकीदा। और बीबी कोई एवें सी, बीबियां दी तू है ते शैतान है, पर आखदा की आंदा पुड़ी लै जाओ शफा मिल जाएगी, ते जे पुड़ी खवा देवेगी ते आगे बस मैनू इन्ना कह दई के तुहाडी तो फैलो शफा मिल गई। बेईमान वेखो दा कित्थे पिया लाउंदा है, बेईमान तुहाडी तो फैलो, जिवें अजकल साडे कई आंदे ने ए बाबा जी दा करम होया मुंडा हो पिया, नहीं तो कुड़िया ही कुड़िया होंदिया सर, ए बाबे दा फैद होया, अल्लाह दे यकीन हट गया बाबे ते पक्का हो गया। अल्लाह गौर करना जो एक गल जाके कहनी है, तो सैयदना अय्यूब नू पता लग्या, आने ने अल्लाह सोने ए बेईमान हुण ते मेरे घर विच भी दाल आण लग पिया, मेरे अकीदे ते भी ठेस पहुंचाण लग पिया, अल्लाह सोने इहदे कोल तू ही बता सकना है, गौर करना, आने ने अल्लाह दी कसम नी बीबी रहमत गल सुन, तू बुड़ी लेके आई है, अल्लाह दी कसम जे मैं ठीक हो गया तेनू 100 कोड़े जरूर मारांगा, की करांगा, अल्लाह कसम चुक ले, एडा गुस्सा आया कि एक बुड़ी लेके आ गए,
हालांकि कोई साढ़े जे होंदा तो बड़ा खुश होंदा, बड़ा काम कीता यो है, बड़ा काम खाई यो, मेरे वास्ते पूड़ी लेके आई, उथू लेके आई है। नहीं नहीं नहीं, आकीदा तो ही दो रब की कसम बेड़ा पार हो जाता है। गौर करना सपरे अजूब, अल्लाह अल्लाह गौर करना, दिल ते चोट लगी, अल्लाह सोने शैतान दुश्मन हूं ते दान लगा लग पिया। आखिर जनाब एक दिन बीवी उठा के कला हाजत वास्ते रफा हाजत वास्ते बार लेके जाती है, जे आप दूर चली गई, शर्मो हया तकाजा है कि दूर चली गई खामद तो, हुण खामद उत्थे कदाए हाजत तो फारक होंदा है, ते फारक होके पता की आंदा है, अल्लाह तवज्जो करना, इधरों फारक हो गए ते इधरों जना दुआ कर दीती, इज़ना दा रब्बहू, किन्नू पुकार रहे, सारे नहीं बोले, हाले भी अद्धे बोले जे, किन्नू पुकार रहा, किनू चाहिए पुकारना, शफा कौन देंदा है, बीमारियां कौन लांदा है, अल्लाह मेरे बशारत भाई नू भी शफा दे दे, उची आखो आमीन, अल्लाह साडे बाबा जी हाजी इसहाक नू भी सेहत कामला अजला अता फरमा। आ गौर करना कुरान आंदा, वा अय्यूब इज नादा रब्बहू अन्नी मसन यज़ुर्रो व अंतार हमुर्राहिमीन। अय्यूब ने पुकारिया ते किनू पुकारिया, आख्या की है मेरे रब मैनू बड़ी तकलीफ पहुंचाई शैतान ने, बड़ी तकलीफ होई है, अल्लाह सोनिया तू सारे तू बड़ा रहम करन वाला है, अब वेखो कसूरियो इर्द गिर्द तू आने वाले हो, नौजवानों मुसलमानों पाक नबी दे गुलामो, नी मेरी मौत बहनों शर्मा वालियो करमा वालियो गैरत वालियो नी पर्दियां वालियो हयामा वालियो नी इज्जत वालियो, तुसी भी याद कर लवो, नबी अयूब ने रब के रहम दी अपील कर छड़ी है, बीमारी दी शफा फिर भी नहीं मंगी, बीमारी तू शफा फिर भी रहम दी अपील कीती, अल्लाह हुण ते रहम कर दे, अल्लाह हुण ते शफा मंगी, हाय हाय शफा नहीं मंगी बल्कि रहम दी अपील कीती है। ते कुरान दा दूसरा मुकाम फरमा, वा अय्यूब इज़ नादा रब्बहू अन्नी मसन यशैतानो बेनुस्बिं वादाब। अल्लाह बड़ी तकलीफ हुई है, बहुत दुख देता है ना, अल्लाह बेहद तकलीफ है, क्यों भाई 18 साल। एक दिन ना जिब्राइल आए रब दा सलाम लेके ते पैगाम लेके, सैयदना अय्यूब अल्लाह सलाम भी देंदे ने पैगाम भी देंदे ने, वाह क्या मुकाम है, जिन्हों सलाम आवे ते पैगाम आवे। जिब्राइल सलाम में कबूल कीता पैगाम की है, अल्लाह ने एडी तकलीफ पाके हाले भी सबर ते शुक्र कर रहे है, इन्नी दुख पा के भी हाले भी मेरा जिक्र पे करना है, आने ने जिब्राइल जाके मेरा भी रब नु पैगाम दे दे, मेरे रब नु कह दे अल्लाह मेरे जिस्म दे एक एक आजाद तकलीफ आ जावे, मेरा पूरा जिस्म बीमारी के अंदर मुबतला हो जावे, पर अल्लाह मेरी अपील है मेरी जबान सही सलामत रखी, ताकि मैं इस जबान नाल तेरा शुक्र भी करा नाले तेरा जिक्र भी करा। अल्लाह जबान मेरी सही रहे, जबान ते बीमार पे हो ना बीमार ते हाय हाय ना कीती करो, पता नहीं मैं बचना जने मौत बावे हाय हाय कर या ना कर, मौत आनी आनी है, आनी है कि नहीं,
इस वास्ते बीमार बंदे कोलू नबी पाक फरमाते दुआ कराई करो की क्या आखे करो वाह मौला तेरे नबी ने केडी सोहनी गल दसी बीमार वास्ते दुआ करनी होर बात है दुआ करानी होर बात है। जिवें बीमारी की दरखास्त कई आते ने ऐ जी शफा दी दुआ कर दिया जे फला बीमार है यह दरखास्त हो आका फरमान ने बीमार को जाके ओदे को दुआ कराओ सुने ते अगे मरण डे बीमार हो है ओदे को दुआ किवें कराइए आका फरमान ने बीमार मोमन गुनावां तू पाक होंदा है ते जदो तुहाडे वास्ते दुआ कर देवेगा उदी दुआ अल्लाह दा अरश चीर के लंघ जाएगी। हां जी बीमार को दुआ कराई करो आओ मैं अर्ज करा गल लंबी ना हो जावे पता की है अंदने अल्लाह तकलीफ बड़ी है वक्त दो थोड़ा है ते अल्लाह पाक ने फरमा उरको बेरिजली का आ जरा जमीन ते बैठा है ना जमीन ते इधर ते अड्डी मार अड्डी समझ दो एड़ी पैर दी एड़ी मारो या अल्लाह फिर की होएगा फरमा उरको बेरिजल का हाजा मुता सलूम बार दो शराब एड़ी तू मार दे चश्मा मैं कट दिया एड़ी तू मार दे चश्मा इतना रब ने अजमाना सी भी केड़े अकीदे आले ने हुण कईआं दा अकीदा एड़ी अयूब ने मारी ते चश्मा निकल आया एड़ी अयूब ने मारी ते चश्मा अकीदा वेखो अकीदा बनाओ एड़ी अयूब ने मारी आखे चश्मा निकल आया मैं आखे अयूब ने एड़ी मारी चश्मा रब ने कढ़िया नबी नू मुशरकी ने मक्का ने आखे चन तोड़ के वेखा नबी ने चन तोड़िया नहीं नबी ने तोड़िया ते जेदा अकीदा वेख्या साडे नबी ने चन तोड़ दिता ओदा अकीदा गलत है। अल्लाह ने आके सुनिया उंगली दा इशारा करना तेरा कम दो टोटे करके गिराना मेरा कम इंज दा अकीदा पक्का कर मेरा दिल करदा तेरा अकीदा पक्का हो जावे आ वेख ला उरको दो बेरे जले का हाजा मुता सलूम बार दो अशराब एड़ी मारी चश्मा पानी दा निकले खा ठंडा पानी इनू पी भी लवो इहदे नाल नहा भी लवो जदों पियोगे बीमारियां अंदर दियां भी खत्म नहाओगे बाहर दियां भी बीमारियां खत्म है। नबी अयूब नहाए अल्लाह अल्लाह चश्मा जारी होया नहाए ते तंदुरुस्त हो गए ते बीबी रहमत पर्दा करके लभदी फिरे मेरा खावंद सी किधर गया मेरा खामद सी बिल्कुल इन्ना सारा कमजोर लागर किते कोई बिघाड़ ना चुके लै गया होवे कोई परिंदा कोई जानवर नुकसान ना दे जावे किधर गया मेरा खामद ए बीबी तड़पदी फिरदी है तलाश करदी फिरदी है खामद नूं लभदी फिरदी है ते कोलू दी लंगी ते जनाब चंगा कादावर बंदा खड़ा होया ते परदा करके आंदी है वे रब दे बंदिया इत्थे मेरा खामद अयूब ते नहीं वेख्या इत्थे मेरा खामद वाला शर्मो हया देवे ते इंज देवे आइंदा जुमा मेरा दिल करदा मैं शर्मो हया ते रखा ठीक है आइंदा जुमा शर्मो हया ते होएगा इंशाल्लाह अल्लाह शर्मो हया देवे ते इंज दी जंगल विच भी बीबी कली ते ओ जना खामद कला बीबी भी कली ते खामद भी कला ते बीवी भी किदी नबी दी ते नबी दी बीवी नू पता लग्या इत्थे सब कुछ ही जानदे ने अकीदा बना अकीदा नबी दी बीवी नू पता ते पर्दा करके ना ते शर्मा के घूम कढ के ते आंदी वे रब दे अपन ले इत्थे मेरा खावन दा अयूब ते नहीं हो वेख्या ते हजरत अयूब फरमान रे मैं ही तेरा खावन दा आंदी माज अल्लाह अल्लाह दी पनाह अल्लाह को डर तू बंदा रब दा
ਕਿਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਅੱਲਾਹ ਕੋਲੋਂ ਡਰ, ਮੇਰਾ ਖਾਵਨ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਮਜ਼ੋਰ ਲਾਗਰ ਬਿਮਾਰ ਸੀ, 18 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਤੇ ਤੂੰ ਖੈਰੀ ਮੇਰੀ ਜਨਾਬ ਜਵਾਨ ਚੜੀਅਲ ਜਵਾਨ ਹੈ ਤੇ ਆਂਦੇ ਨੇ ਬੀਬੀ ਰਹਿਮਤ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰਹਿਮ ਕਰ ਛੱਡਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਸ਼ਫਾਵਾਂ ਦੇ ਛੱਡੀਆਂ ਨੇ। ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਆਖਰੀ ਆਇਤ ਸੁਣ ਲਓ, ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਵਾ ਵਾ ਹਬਨਾ ਲਹੂ ਅਹਲਹੂ ਵਾ ਮਿਸਲਹੁਮਾ ਮਾਹੁਮ ਰਹਿਮਤਮ ਮਿੰਨਾ ਵਾ ਜ਼ਿਕਰਾ ਲਿਉਲਿਲ ਅਲਬਾਬ। ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਹਿਲੋ ਅਯਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਰ ਦੇ ਦਿੱਤੇ, ਅਹਿਲੋ ਅਯਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਤੇ ਕਿਹਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਨੇ? ਰੱਬ ਦੀ ਰਹਿਮਤ ਨਾਲ। ਅਕਲ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਨਸੀਹਤ ਹੈ, ਵਖੁਜ਼ ਬੇਯਦੇ ਕਾ ਜ਼ਿਗਸਨ ਫਜ਼ਰਬ ਬਹੀ ਵਲਾ ਤਹਨਸ। ਅੱਲਾ ਲਾਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਕਸਮ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਸਮ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਤੋੜਨਾ ਨਹੀਂ। ਯਾਰ ਲੱਖੀ ਕਰਾਂ, ਫਰਮਾ ਤੀਲੇ ਲੈ ਲੈ, 100 ਤੀਲਾ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਲੈ। ਕਿੰਨੇ? 100 ਤੀਲਾ ਮੁੱਠਾ ਬਣਾ ਕੇ ਐਨ ਕਰਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਮਾਰ ਦੇ, ਤੇਰੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਰੱਬ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਇਹਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਇੰਨਾ ਵਜਦਨਾ ਹੋ ਸਾਬਰਾ, ਇਹ ਕੌਣ ਨੇ? ਸਾਬਰ। ਇੰਨਾ ਵਜਦਨਾ ਹੋ ਸਾਬਰਾ ਨਿਅਮਲ ਅਬਦ ਇਨਹੂ ਅਵਾਬ। ਮੇਰੇ ਉਮਦਾ ਬੰਦੇ, ਖੂਬ ਬੰਦੇ ਸਨ, ਸਬਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਰੱਬ ਵੱਲ ਰਜੂ ਕਰਨ ਵਾਲੇ। ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਸੱਚਾ ਹੈ, ਲਾ ਇਨ ਸ਼ਕਰ ਤੁਮ ਲਾਜ਼ੀਦਨਕੁਮ। ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਥੋੜਾ ਹੁੰਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕੁਰਾਨ ਐਨ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਹੋਇਆ, ਜਿਵੇਂ ਸਮੁੰਦਰ ਛੱਲਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨਾ, ਠਾਠਾਂ ਵੱਜਦੀਆਂ ਨੇ, ਐਨ ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਠਾਠਾ ਮਾਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਦੋਂ ਟਾਈਮ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਆਉਂਦਾ ਅੱਲਾ ਇਨ ਸ਼ਕਰ, ਹਾਂਜੀ ਅੱਲਾ, ਲੋ ਜੀ ਆਖਰੀ ਐਤ, ਲਾ ਇਨ ਸ਼ਕਰ ਤੁਮ, ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ, ਲਾ ਇਨ ਸ਼ਕਰ ਤੁਮ ਲਾਜ਼ੀਦਨਕੁਮ ਵਲਾ ਇਨ ਕਫਰ ਤੁਮ ਇਨ ਅਜ਼ਾਬੀ ਲਸ਼ਦੀਦ। ਅੱਲਾਹ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਬਰ ਤੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੋ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਣਾ ਵਾ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਅੱਲਾ ਇਨ ਸ਼ਕਰ ਤੁਮ, ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਣਾ ਵਾ। ਵਲਾ ਇਨ ਕਫਰ ਤੁਮ ਇਨ ਅਜ਼ਾਬੀ ਲਸ਼ਦੀਦ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਨਾ ਸ਼ੁਕਰੀ ਕਰੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ਾਬ ਵੀ ਬੜੇ ਸਖਤ ਨੇ, ਰੱਬ ਦੇ ਅਜ਼ਾਬ ਵੀ ਬੜੇ ਸਖਤ ਨੇ। ਵੀਰੋ, ਇਹ ਜੀ ਸੀ ਸਬਰੇ ਅਯੂਬ, ਸਬਰ ਬਿਨਾ ਦੁੱਖ ਟਲਦੇ ਨਾਹੀਂ, ਅਤੇ ਸਬਰ ਦੁੱਖਾਂ ਦਾ ਦਾਰੂ, ਸਬਰ ਬਿਨਾ ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਮੁਸੀਬਤ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੀ ਬਣਦਾ ਵਾਰੂ। ਅੱਲਾ ਕੋਲ ਦੁਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਤਾਬ ਸੁਨਤ ਅਮਲ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਆਖਰ ਦਾਵਾਨਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬਿਲ ਆਲਮੀਨ।